وصلي على سيدنا ومولانا محمد مختار المران وتعاقب العسران وتكلم الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ الوحى سيدنا محمد مع أرواح آل بيته منا التحية والسلام. سيدنا حضرة علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وكرم الله وجهه رواية فرماتے ہیں کہ ارشاد فرمایا جناب رسول اکرم مولانا سرکار صلی اللہ علیہ وسلم مشرف و کرم نے ما من مؤمن بلا مؤمن دل کوئی ایسا مومن نہیں اور نہ کوئی ایسی مومن عورت نہیں یقرأ آیت الکرسی آیت الکرسی کو پڑھے جو تیسرے بارے میں ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم یہ آیت الکرسی کہلاتی ہے اور اس کو پڑھ کر کہے ویجعل ثوابها لأهل القبور اور یہ کہے کہ یا اللہ اس آیت الکرسی کا ثواب تمام مومنین المومنات قبر والے مرنے والے لوگوں کو اس کا ثواب پہنچا دے. آیت الکرسی پڑھ کر حضور علیہ السلام کی امت میں جتنے مومن مرد اور مومن عورتیں فوت ہو چکے ہیں ان کو وہ ثواب پہنچائے. فرمایا لا يبقى على وجه الارض کوئی زمین پر نہ چھوڑے کہ سب کا ذکر کرے جو زمین پر جو بھی مسلمان فوت ہوا ہے تو اس کی نیت کرے. ادخل اللہ فیہ نورا اللہ رب العزت اس قبر کے اندر نور داخل کر دیتے ہیں. اوسع قبره من المشرق الى المغرب اس کی قبر اتنی وسیع ہو جاتی ہے جتنی مشرق اور مغرب کا فاصلہ ہے. اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو اتنا ہی انعام فرماتے ہیں کہ چونکہ قبر اندھیرے کا مرکز ہے ہر قسم کے اندھیرے قبر میں ہیں. گناہوں کا اندھیرا قبر میں ہے, ظلم کا اندھیرا قبر میں ہے, رشوت کا اندھیرا قبر میں ہے, جھوٹ بولنے کا اندھیرا قبر میں ہے, غیبت کرنے کا اندھیرا قبر میں ہے, کسی پر زیادتی کرنے کا اندھیرا قبر میں ہے, کسی کو ستانے کا اندھیرا قبر میں ہے, کسی انسان کو ایذا تک پہنچانے کا اندھیرا قبر میں ہے, بخل کرنا اندھیرا قبر میں ہے, تکبر کرنا یہ اندھیرا قبر میں ہے, غرور کرنا یہ اندھیرا قبر میں ہے, اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھنا یہ اندھیرا قبر میں ہے. قبر کے اندر کتنے اندھیرے ہیں جن اندھیروں کی کوئی انتہا نہیں ہے, اور یہ سارے اندھیرے ہمارے اعمال کے جمع ہوتے ہیں. جتنی بدعمالیاں زیادہ ہوگی اتنا قبر کے اندر اندھیرا سخت سے سخت لگا جائے گا. فرمایا ان اندھیروں کے اندر جب آیت الکرسی پڑھ کر آپ نے ثواب عطا فرمایا اللہ تعالیٰ ان کی قبر میں روشن کر دیتے ہیں. اندھیرا ختم, اب روشنی ہو گئی. کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ لحد میں جب میت کو رکھتے ہیں ایک جو ادھر اس کی اینٹیں گھڑے وغیرہ لگا کر بند کر دی, پھر مٹی سے بھر دیا, اس اندھیر کو دیکھو خود وہ اندھیرا کتنا ہے کہ کوئی رستہ کہیں ہے کہ کہیں سے روشنی اس میں پہنچ سکے.
कोई रोशनी की जगह है उसमें, कितना अंधेरा कब्र के अंदर है। और कब्र जब इंसान को भेजती है, चारों उसकी जो है हिस्से यूं इकट्ठे हो जाते हैं। लीजिए, जब ये यूं इकट्ठे हो गए, मैयत का मगज एड़ियों से बाहर निकल आता है। इसको कहते हैं जगता कब्र, ये कब्र का भेजना। कब्र का भेजना इतना शरीर है जिसकी कोई इंतहा नहीं। अब आप देखें कि जब आप किसी चीज के नीचे आ जाए, ऊपर मनोरथ मनोबोझ रख दिया जाए, तो आपका हाल क्या होगा। फिर ये है कि कब्र ऐसी तेरी की सख्त भेजती है, कोई हड्डी ऐसी नहीं जो रेदा रेदा ना हो जाए। जिस तरह चक्की में दाने पीस कर आटा बन जाते हैं, मैयत की हड्डियां और इसका सारा कुछ आटा बन जाता है, मिट्टी मिट्टी बन जाता है। जब कहीं कब्र के अंदर जो जुलमत या तेरा और जो जलता होता है, यानी कब्र का भेजा होता है। कब्र के भेजने का अजाब जुदा, फिर उसके अंदर आग भर दी जाती है। आग भी फिर एक जब नहीं, लहू मिन जहन्नम मिहादुन व मिन फौकिहिम ग़वाश व कज़ालिका नजज़ी अल-मुजरिमीन। फरमाया कभी दोज़ख के अंदर भी यही होगा और कब्र में आग भी यही होगी, कि ऊपर भी आग है, नीचे भी आग है, दाने भी आग है, बाएं भी आग है, हर तरफ आग है, हर छह जानब आग है। अब आग के अंदर पड़े हुए इंसान का हाल पूछो कि उसका क्या हाल होगा, किस कदर वो अज़ाब में अंदर गिरफ्तार होगा। जो कब्र आग से भरी हुई है, सांपों से भरी हुई है, बिच्छुओं से भरी हुई है, हर गुनाह से भरी हुई है, और कई किस्म के गुनाह हम करते हैं, कई किस्म के अज़ाब कब्र के अंदर पड़े हैं। अब वो अज़ाब जब आते हैं, फरमाया फिर वो क़यामत तक के लिए चले जाते हैं, वो अज़ाब उन पर बराबर कायम रहता है। अल्लाह बिल्ला, फरमाया अपने मुर्दों का ख्याल रखो, अपना सब कुछ तुम्हें देकर गए, जो उन्होंने कमाया, जो उन्होंने बनाया, उन पर बदबख्ती का गलबा हो गया, सब कुछ बनाकर छोड़ के चले गए, हिसाब उनकी गर्दन पर होगा। इस्तेमाल गैर कर रहे हैं, अब गैर से मुराद लड़के ही हैं, इस्तेमाल ये कर रहे हैं, अब उसके साथ गैर हैं। जिस तरह गैर आदमी के देने में कोई नफा नहीं, जब औलाद को इतनी जायदाद देकर जाए तो उसकी तरफ से उस पर सवाब लेके न पहुंचे, तो उसके लिए गैर और उसमें कोई फर्क ही नहीं है। फलिहाजा बड़ा मामला सख्त है कब्र का, कब्र बड़ी सख्त है, बहुत खौफनाक मंजर है कब्र का। अकेले तने तनहा होना है, कोई साथ न होगा, कोई वहां मददगार मुईन न होगा। जिस वक्त इंसान कब्र पर मिट्टी डाल रहे होते हैं, इधर उधर वो चल रहे होते हैं, मेरे नबी ने फरमाया فَإِنَّهُ يَسْمَعُ خَفْقَ نِعَالِهِمْ أَوْ قَوَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ। उनकी जूतों की आवाज भी मैयत सुनती है कि इस पर क्या गुजर रहा है, ये आवाज उस तक पहुंच रही है। फरमाया कब्र के लिए अपना भी फिक्र करो, जो फौत हो चुके हैं उनके लिए फिक्र करो। फरमाया कि कब्र के वास्ते जिक्र इलाही बड़ी नेमत है, जिसका सारा बदन जाकिर हो गया, उसको कब्र का अज़ाब न होगा, न उसके वजूद को मिट्टी कीड़ा कोई चीज नहीं खाएगी, वैसे का वैसा पड़ा रहेगा। तो इस तरह ये निजाम है खुदाई, जो अल्लाह ताला अपने बंदों के साथ ज़ाहिर करते हैं। अब जब आपने मोमिन और मुस्लिम मर्द और औरत को आयत और कुर्सी का सवाब पहुंचाया,
एक तो कब्र उनके लिए वसी हो गई कि मशरक और मगरब तक, एक उसके अंदर धूल भर गया जिस अंधेरे में मैयत पड़ा था, आपके इस अमल ने उसको अंधेरे से निकाल दिया है। तो कितना बड़ा फरमाया, कितना बड़ा हुआ कि फरमाया मलकुल विश्वास शहीदा, अब उसको आता अल्लाह लिकुल्ले मलकिन फिस्समावात अशहसनात, जितने आसमानों में फरिश्ते हैं हर फरिश्ते के साथ 10, यानी फरिश्तों को गिना जाए हर फरिश्ते के साथ 10 नेकियां हूँ, 10 को जरा दी जाए जितने वो फरिश्ते बनेगी और उनकी जरा के साथ नेकियां बनेगी, इतनी नेकियां अल्लाह मैयत को देता है इस आयतुल कुर्सी के पढ़े के सवाब को। यानी आसमान के फरिश्तों की कोई हद ही नहीं है। फिर हर हर फरिश्ते के मामले में फरमाया जितने फरिश्ते हैं 10 नेकियां एक एक फरिश्ते के बदले, यानी इसको गिनती में लाए, ना कोई फरिश्तों की इंतहा है ना ही इस नेकी की कोई इंतहा है जो आयतुल कुर्सी की नेकी उस मैयत को पहुंचती है जो उस पर जी अजर अजीम उसको मिलता है। और फिर ये फरमाया वकतब अल्लाहु लिल कारी, जो इंसान पढ़ने वाला है इस आयतुल कुर्सी का, जो इसको पढ़ने वाला है, फरमाया सवाब सबईन शहीदा, 70 शहीद का सवाब उस पढ़ने वाले को मिलता है। वो सवाब तो मिला ना कब्र वालों को, आपने जब अपनी जबान से ये सवाब मुझे किया है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको भी पढ़ने की बिना पर मारू नहीं रखेंगे, आपको 70 सिद्दीकों जितनी नेकियां आपके पास आ जाए, कोई इंतहा है नेकियों की जो ये पढ़ता है। अब मैं आपको पढ़ाता हूँ, आप पढ़ लें, अल्लाह हमारी कबूल फरमाए। अल्लाह सब कुछ इसका सवाब पहुंचा दे, हमारी मौफरत फरमा दे।